दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अक्षय वशिष्ठ चैनल पर। इस चैनल पर मैं अक्षय वशिष्ठ आपको ऐसे पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ और इंसिडेंट्स के बारे में बताता हूँ जो हमारे फॉलोअर और हमारे सब्सक्राइबर हमारे साथ शेयर करते हैं। इंस्टाग्राम आईडी, जीमेल आईडी और अब एक नया फ़ोन नंबर जो हमने अपनी इंस्टाग्राम आईडी पर अपडेट कर दिया है और जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो। दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ हो तो आप हमें शेयर कर सकते हैं, या आपके रिलेटिव के साथ ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ हो आप हमें शेयर कर सकते हैं। मैं अक्षय वशिष्ठ उसे अपनी आवाज़ में नैरेट करके आपको बताता हूँ। आज की जो स्टोरी है वो हमें मनीष ने बताई है, जो कि तेलंगाना के रहने वाले हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तहे दिल से शुक्रिया जो आप प्यार हमें दे रहे हैं। इंस्टाग्राम पे हमारे 4 लाख फॉलोवर हो चुके हैं और यूट्यूब पे हम काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, सिर्फ आपकी सपोर्ट की वजह से। आज की जो वीडियो है मनीष की भेजी हुई, मनीष ने हमें 2 स्टोरी का जिक्र इसमें दिया है। मनीष जो कि तेलंगाना में एक गांव से रहने वाले हैं, जिनका गांव का नाम मैं नहीं ले सकता क्योंकि गांव की आबादी बहुत कम है और वो नहीं चाहते अपने आप को हाईलाइट करना। उन्होंने बताया कि उनका जो परिवार है वो भगवान पे बहुत ज़्यादा बिलीव करता है। उनके घर में पूजा पाठ बहुत ज़्यादा होती है और मनीष भी शुरू से ही पूजा पाठ में बहुत ज़्यादा थे। उन्होंने ये भी बताया कि उनके जो फादर हैं उनके अंदर उनके कुल देवता और कुल देवी आया करते थे परिवार की रक्षा के लिए, और कुछ प्रिडिक्शन किया करते थे जो मनीष और उनकी फैमिली फॉलो किया करते थे। लेकिन जब मनीष 20 साल के थे उनके फादर के ऊपर काफ़ी कर्जा हो गया था। अब देखिए, हर किसी फैमिली के अपने अपने प्रॉब्लम्स होते हैं, तो मैंने ये पूछना ज़रूरी नहीं समझा। लेकिन मुझे इतना पता चला कि कुछ लोन्स थे जो शायद उनके मकान या ज़मीन को लेकर थे जो चुकाने थे। तो जो उनके फादर थे वो पूरी कोशिश कर रहे थे और मनीष एक हेल्पिंग हैंड बनना चाहते थे। जब मनीष 20 साल के होते हैं तो अपनी ग्रेजुएशन के बाद उन्हें एक प्रपोजल आता है, एक ऑफ़र आता है। हैदराबाद में एक गांव है गंदीबैत कानापुर, वहाँ से उन्हें एक ऑफ़र आता है कि एक बारटेंडिंग की जॉब उनके लिए आई है किसी के रेफरेंस से। फैमिली वाले इस चीज़ को मना कर देते कि मनीष जो है किसी भी नॉनवेज या फिर अल्कोहल के डिपार्टमेंट में कभी नहीं जाएगा। लेकिन बोलते हैं ना कि मजबूरी इंसान से कुछ भी करवा देती है। तो मनीष को उस जॉब के लिए हाँ करना पड़ा क्योंकि उसके फादर के कुछ लोन्स थे जिसमें उसको सपोर्ट करना था। और मनीष हैदराबाद में उस लोकेशन पर पहुँचे तो मनीष ने बताया कि जिस बिल्डिंग में उन्हें शिफ्ट करा गया वहाँ वो 4 फ्लोर की बिल्डिंग थी। और मनीष ने बताया कि अक्षय भाई, जहाँ पर मैं शिफ्ट हुआ था वो एक बिल्डिंग थी जहाँ पर 4 फ्लोर थे और 4th फ्लोर पर उन्हें रहना था। जिस बार ने उस बिल्डिंग को लिया हुआ था उन्होंने और भी एम्प्लॉयज़ को अपने वहाँ पर ठहराया था। तो मनीष के साथ अप्रॉक्सीमेटली 2 से 3 लोग और थे उस फ्लोर में जहाँ पर मनीष को उनके साथ रहना था। और मनीष ने बताया कि भाई, मेरे लिए वो काम ना बड़ा अजीब सा था। मतलब जब मैं बार में जाया करता था बारटेंडिंग के लिए, तो क्योंकि मनीष की एक तो उम्र 20 साल और ऊपर से माहौल ऐसा कि लोग पी रहे हैं, खा रहे हैं, नाच रहे हैं, गाली गलौज हो रहा है, कभी मैच चल रहा है तो कुछ गाली गलौज हो रहा है। आप माहौल को जानते हैं कि एक अगर 25 से 30 साल का इंसान हो जो थोड़ा सा मैच्योर हो तो वो इन चीज़ों को समझ सकता है। लेकिन मनीष ने बताया कि भाई, मेरे लिए वो जॉब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल थी, लेकिन हालात की वजह से मुझे करना पड़ा। तो उन्होंने बताया जब वो अपने फ्लोर पे सोने जाते थे 4थे फ्लोर पे, तो वहाँ पर और भी लोग हुआ करते थे जो लोग ड्रिंक भी किया करते थे और वो आपस में मजाक मस्ती भी करते थे। मनीष ने बताया कि बार के अंदर उनकी जो शिफ्ट हुआ करती थी वो रात के 12 बजे ऑफ हुआ करता था। मतलब रात के 12 बजे उनकी छुट्टी हुआ करती थी। मनीष ने बताया कि जब बार में काफ़ी ज़्यादा क्राउड हो जाता था तो वो कभी बीच में थोड़ा बहुत रेस्ट लेने के लिए अपने फ्लोर पर आ जाते थे जो 4th फ्लोर का था, और वो उनकी लोकेशन से 10 से 15 मिनट की दूरी पर था। बार और जो उनका रहने वाली जगह थी उसके बीच में डिस्टेंस 15 से 20 मिनट का था। ये बात 2022 की थी जब मनीष वहाँ पर गए थे और 2023 में उनके साथ ये सारे इंसिडेंट हुए। उन्होंने बताया कि भाई 2022 अक्टूबर में वहाँ पे पहुँचा था और मेरे साथ 2 से 3 महीने तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन क्योंकि बार में मुझे वहाँ पर ही खाना खाना था, सब कुछ वहीं पर हुआ करता था, तो कैसे ना कैसे मेरा जो है नॉनवेज आइटम स्टार्ट हो गया, मुझे नॉनवेज खाना पड़ा। वहाँ पर धीरे धीरे स्मोकिंग भी स्टार्ट हो गई और कब मैं अल्कोहल भी पीने लगा मुझे आइडिया नहीं रहा कि ये कुछ मेरे लिए गलत होगा। बट दिमाग में एक बारी को चलता था कि फैमिली इतना ज़्यादा भगवान की तरफ झुकी हुई है और मैं क्या कर रहा हूँ। लेकिन फिर भी जैसे बोलते हैं ना, जैसी संगत वैसी रंगत। तो मनीष ने बताया कि धीरे धीरे जो है चीज़ें इस तरीके से होने लगी कि मैं कब उन चीज़ों में ढलता चला गया पता नहीं चला। अब बार के बाद वो लोग फ्लोर जो जहाँ पर रहते थे वहाँ पर भी उन्होंने पीना खाना स्टार्ट कर दिया था। तो वहाँ पर कोई एक उनके साथ एक बड़े भैया भी रहते थे जो काफ़ी मजाक मस्ती करने वाले थे। तो मनीष के साथ एक दिन बहुत अजीब सा हुआ। मनीष ने बताया कि जहाँ पर उसका बेड लगा हुआ था, रात को अप्रोक्सीमेटली 12 से 1 के बीच में उसकी आँख खुलती है और वो देखता है कि उसका कोई दोस्त वॉशरूम में है।
तो वो उठकर देखते कि कौन है, तो शायद उनके दोस्त का नाम अनमोल था। उन्होंने देखा कि अनमोल वहाँ पर हाथ धो रहे, तो उन्होंने देखा कि शायद अनमोल फ्रेश हो रहा होगा या कुछ ऐसा, और वो सो गए। उसके बाद अचानक से फिर 4 बजे आँख खुलती है, तो उन्होंने देखा उठ के कि अनमोल अभी भी वॉशरूम है। तो मनीष ने अनमोल को बोला कि भाई क्या कर रहे हो वॉशरूम में, इतनी देर से तुम सो क्यों नहीं जाते हो? तो अनमोल ने बोला कि भाई मैं तो अभी आया हूँ, मैं तो मतलब इससे पहले तो मैं था ही नहीं यहाँ पे। तो मनीष इस चीज़ को सुन के बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं कि वो तो सो रहे थे और एकदम से उन्हें वॉशरूम में कौन दिखा 12-1 बजे। तो सुबह वो उठे और उन्होंने जो वहाँ पर बड़े भैया थे उनसे डिस्कस करा कि भैया मुझे ऐसे ऐसे कुछ दिखा। तो उन्होंने सबने मिलके मनीष का मजाक उड़ा दिया। मनीष ने क्या करा, इस चीज़ को अपने घर पे बताया कि ऐसे ऐसे पापा मुझे कुछ दिखा है और मुझे लग रहा है यहाँ पे ना चीज़ें बहुत अजीब है, क्योंकि मनीष जब पहले दिन वहाँ पर आए थे तो मनीष को पहले दिन से ही वहाँ पे बड़ी वियर्ड और क्रीपी जो है वाइब्स आ रही थी। अब इसके बाद मनीष के जो पापा थे उन्होंने बोले कि 1 मिनट रुक जाओ, मैं मंदिर में जा रहा हूँ, और मंदिर में से उन्होंने कुछ जो है मंत्र पढ़े, कुछ चीज़ें वहाँ पर जाप करनी शुरू करी, और उन्होंने मनीष को बोला कि देख तू अब ना सारी चीज़ों से दूर रहियो और अपने काम पे फोकस करियो और रात को जगना बंद कर दे। तो इससे पहले मनीष ने बताया था, जब उनकी पापा से बात हुई थी उससे पहले एक रात ऐसी आई थी जब वो स्लीप पैरालिसिस में डिफरेंस नहीं बता पा रहे थे। मनीष ने बताया कि अक्षय भाई मैं सोता था और मेरे साथ बैक टू बैक एक्टिविटी होती थी कि मुझे ऐसा लगता था यार ये स्लीप पैरालिसिस है, और उसी दिन दूसरी बार तीसरी बार फिर स्लीप पैरालिसिस हो रहे हैं। तो उन्हें ऐसा लगता था कि यार जहाँ मैं रह रहा हूँ, जहाँ मैं सो रहा हूँ, क्या वो चीज़ ठीक है या नहीं है। तो इसका भी पर्दा एक दिन उठ गया। वो अपने फ्लोर पे सो रहे थे और अगले दिन सुबह वो गए, उन्होंने सबको बताया भाई हो सकता है मैं ये जॉब छोड़ दूं, मेरे साथ रिपीटेडली जो है स्लीप पैरालिसिस की एक्टिविटी हो रही है। तो मनीष ने बताया कि उनके साथ उनका एक दोस्त था जो सब कुछ पहले से जानता था, लेकिन वो इस तरीके से रिएक्ट करता था कि वो कुछ भी नहीं जानते। उस दिन रात को मनीष, बड़े भैया और उनके साथ शिफ्ट ओवर होने के साथ अपने दोस्त के साथ पी रहे थे। तो अचानक से जो उनका दोस्त था वो बोला कि यार देख मैंने ना आज तक तेरे को बताया नहीं, मैं बता देता हूँ। जब हम बार वाले लोग यहाँ नहीं रहते थे ना, उससे पहले ये जो फ्लैट था एक फीमेल ने ले रखा था और उस फीमेल ने यहाँ पे सुसाइड कर ली थी। और मनीष जहाँ तू सोता है ना, उस फीमेल की डेड बॉडी जब रिकवर हुई थी तो वहीं पे रखी हुई थी काफ़ी टाइम तक। मनीष बहुत ज़्यादा सुन के शॉक हो गया था कि वो वहीं पे सो रहा है जहाँ पर उस फीमेल की डेड बॉडी रखी हुई थी। तो यहाँ से कनेक्शन मिल गया था कि मनीष के साथ ही रिपीटेडली एक्टिविटी क्यों हो रही है। तो ये सुनने के बाद जो बड़े भैया वहाँ पे थे उन्होंने उस चीज़ का मजाक बना दिया और उन्होंने बोला कि अरे भाई ऐसा कुछ भी नहीं होता, अगर ऐसा होता है तो चलो आज एक काम करते हैं, हम प्रूफ लेते हैं। बोला एक काम करो, लूडो अपने फ़ोन में ओपन करो, जो लूडो एप्लीकेशन होती है। तो बड़े भैया ने बोला कि मैं बोलता हूँ अगर यहाँ पे कोई गोस्ट या स्पिरिट है तो तुम्हारे बस की है तो एक काम करो मुझे कांटेक्ट करके दिखाओ, एक काम करो 6 ला के दिखाओ। उन्होंने दबाया, 6 आ गया। फिर एकदम से बोला एक काम करो, एक बार तो तुक्के में आ सकता है ना, फिर 6 ला के दिखाओ। फिर दबाया, फिर 6 आ गया। मनीष ने बोला अक्षय भाई आप बिलीव नहीं करोगे, उन्होंने 30 से 40 बार बोला कि 6 ला के दिखाओ, 6 ला के दिखाओ, और 6 आते रहे बैक टू बैक जो है एप्लीकेशन में 6 आते रहे। उसके बाद जैसे ही वो सब बहुत ज़्यादा डर गए, एकदम से बिल्डिंग की लाइट कट ऑफ हो गई। ये बताते हुए मेरे लिटरली गूज़बम्स आ रहे हैं, क्योंकि मैंने भी कभी अपने पूरे एक्सपीरियंस में ऐसी चीज़ नहीं सुनी थी कि ऐसा कुछ हो सकता है। कैसे न कैसे उन लोगों ने हाथों हाथ पकड़े अपने, डर के मारे पी तो रखी थी, वो लोग सो गए। उसके बाद क्या हुआ, उन लोगों ने डिसाइड करा कि भाई हम यहाँ पर बस सोएंगे, यहाँ पर हम पिए खाएंगे नहीं। क्या पता उस फीमेल को बुरा लगता हो कि जिस लोकेशन पर वो रह रही है हम वहाँ पर पी रहे हैं, खा रहे हैं। तो उन्होंने क्या करा, जहाँ पर उनकी बिल्डिंग थी हैदराबाद में, उसी के थोड़ा सा रोड पार जाके एक लेक हुआ करती थी और उसी के साइड में कब्रिस्तान था। और जो लेक थी उससे कम से कम 30-40 कदम आगे गर्ल्स हॉस्टल था, जहाँ पर कुछ लड़कियाँ रहा करती थी, लेकिन बहुत ज़्यादा लड़कियाँ नहीं थी, कुछ बहुत कम लड़कियाँ थी जो गर्ल्स हॉस्टल में रहती थी, बाकी होगा घर था आसपास, कोई कॉलेज या यूनिवर्सिटी होगी आसपास। तो एक दिन क्या हुआ, बाहर के कुछ और लोग भी जो है वो फ्लैट पे आ गए थे, उनके शायद रूम में कोई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा होगा, तो वो सब पीना खाना कर रहे थे। और जो मनीष और उनके दोस्त थे वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ में थे कि यार हम भी पीना चाहते, लेकिन अगर हमने अपनी बोतल्स निकाल ली तो ये लोग हमारी ख़त्म कर देंगे। काम करते, बाइक उठाते और लेक के पास चलते, वहाँ पर पियेंगे। तो उन्होंने क्या करा, वहाँ पर लेक के पास गए और वहाँ पर पीना खाना शुरू करा। तो जो कब्रिस्तान और लेक का वहाँ व्यू था वो बहुत अच्छा था। मनीष ने खुद बताया कि अक्षय भाई व्यू इतना अच्छा था कि हम रेगुलर बेसिस पर वहाँ जाने लगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अभी आज हमें स्मोक करनी है तो हम क्या करते थे, वहाँ पहुँच जाते थे कि रात को जैसी 12 बजे छुट्टी हुई तो 12:30-1 बजे तक हम जो है उस लेक के पास पहुँच जाते थे। और कभी कभार ऐसा होता था कि
सिगरेट्स वगैरह ख़त्म हो जाती थी तो मैं अपने दोस्त को बोल देता था तू लेके आ जा, तो लेक से 5 किलोमीटर दूर जो है सिगरेट मिलती थी और वो रात को वहाँ से लेके आता था। तो एक दिन की बात है, अब ये चीज़ जो है दूसरी स्टोरी यहाँ से कनेक्ट हो गई। उन्होंने बताया कि लेक के पास हम जाया करते थे, तो एक रात की बात है, ये लोग लेक के पास गए और जो मनीष थे वो ड्रिंक कर रहे थे और सिर्फ उनका वो एक दोस्त था। तो एकदम से सिगरेट खत्म हो गई, तो उन्होंने बोला कि एक काम कर, तू सिगरेट लिया, मैं यहीं बैठा हूँ। और मनीष जो थे उन्होंने बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर रखी थी उस टाइम पे, तो खुला बिल्कुल एरिया था, ठंडी हवा थी, ठंडी हवा में शायद ये चीज़ें बहुत ज़्यादा चढ़ जाती है, उनको चढ़ गई थी बहुत ज़्यादा। उन्होंने देखा कि एक गर्ल्स हॉस्टल में से एक लड़की जो है उनकी तरफ चलती आ रही है, और लिटरली मनीष ने बोला कि मुझे बहुत दीदी वाली फीलिंग आई थी उनसे। उनकी हाइट काफ़ी लंबी थी, जैसे 5'6", 5'7", और उनके बाल खुले हुए थे, नॉर्मल कपड़े पहने थे, और उनका चेहरा जो था बहुत ग्लो कर रहा था, मतलब अच्छा था दिखने में, वो दीदी काफ़ी सुंदर थी। तो उनको देखने के बाद मनीष जो है थोड़ा सा एक्टिव हो जाते हैं, और जब वो वहाँ पे आती है तो उनके बीच में थोड़ा सा जो है कन्वर्सेशन स्टार्ट होता है। सबसे पहले वो जो फीमेल होती है, जो दीदी होती है, वो मनीष को देखने लगती है। तो मनीष एकदम से उनकी तरफ देख के बोलता है कि दीदी क्या हो गया, सब ठीक है, अचानक से आप यहाँ पर चल के आ गए। तो वो बोलती है कि एक बात बताओ, तुम यहाँ अकेले बैठे हो, तुम्हें डर नहीं लगता? तो मनीष ने उस टाइम पे बोला कि मैं इन चीज़ों से काफ़ी पहले भी निकल चुका हूँ, तो मुझे बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में डर नहीं लगता। तो उन दीदी से मनीष ने पूछा कि आपका यहाँ पे कैसे आना हुआ? उन्होंने बताया कि कभी कभार जब हमारे बिल्डिंग की लाइट्स वगैरह चली जाती है, कुछ लड़कियाँ घूमने निकलती है रोड पे, तो मेरा मन नहीं लगता, तो मैं इस लेक की तरफ आ जाती हूँ, यहाँ पे काफ़ी अच्छा व्यू है। तो इन बिटवीन उनकी जब कम्युनिकेशन चल रहा होता है, तो वो जो फीमेल होती है वो उनसे पूछती है कि तुम्हारा जो दोस्त है वो कहाँ गया, कोई और भी था तुम्हारे साथ? तो बोलता है हाँ मेरा दोस्त है, वो अभी आ रहा है, उससे कुछ सिगरेट्स के लिए मैंने बोला है। तो इनकी नॉर्मली कन्वर्सेशन होती है, जहाँ पर वो दीदी जो थी फीमेल इनसे पूछती है, मनीष एक बात बताइए कि आपकी यहाँ पर क्या जॉब है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आपको यहाँ सैलरी कितनी मिल रही है? तो मनीष ने काफ़ी ड्रिंक कर रखी होती है और वो नॉर्मली ये सोचता है कि बस कैसे भी बातें टल जाएं, क्योंकि वो ये नहीं दिखाना चाहता था कि उसकी इतनी भी हालत नहीं है कि वो खड़े होकर चल पाए। तो नॉर्मली कन्वर्सेशन हो रही थी, तो वो बोलता है कि मैं बार टेंडिंग में यहाँ पे जॉब करता हूँ, ऐसे ऐसे जो है बार है, हम उधर रहते हैं, और इतनी मेरी सैलरी है, ये मैंने क्वालिफिकेशन में किया है। अगर आपकी नज़रों में कोई अपॉर्चुनिटी हो तो दीदी आप मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि मैं बार टेंडिंग करना नहीं चाहता हूँ, मेरी फैमिली के ऊपर काफ़ी लोन है। ये चीज़ें सुन के जो सामने वाली फीमेल थी वो काफ़ी इस चीज़ को सहानुभूति देती हैं कि कभी कभार फैमिली के प्रेशर में आके चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो एक चीज़ जो मनीष ने मुझे बताई कि फीमेल जो है बार बार उनसे पूछ रही थी कि तुम्हारा दोस्त कहाँ पर है, वो नहीं आया अभी तक, तुम्हारा दोस्त कहाँ रह गया? तो मनीष भी ज़्यादा सोच ही नहीं रहा था, वो बोला कि आ जाएगा, थोड़ी देर में आ जाएगा। तो बोलते दीदी आप कहाँ पर रहते हो? तो बताती कि उन्होंने मनीष को एक्चुअली में एक नाम लिया जो मनीष ने हमें बताया नहीं, कि वो वहाँ पर बहुत रेपुटेटेड थे और वो बार में भी आया करते थे, काफ़ी ड्रिंक वगैरह करते थे, वो उनकी लड़की थी। तो मनीष ने इसलिए नहीं बताया क्योंकि भाई उनका काफ़ी अच्छा रुतबा और नाम है जहाँ पर हैदराबाद में वो काम करते हैं, तो वो उनकी लड़की थी जो वहाँ हॉस्टल में पढ़ रही थी। ठीक है, तो उन्होंने बोला हाँ वो हमारे बार में आते हैं, मैं उन्हें जानता हूँ। तो ये बात यहाँ ख़त्म हो जाती है। तो वो जो दीदी होती है वो अचानक से मनीष को एक बहुत अजीब चीज़ बोलती है कि मनीष तुम पता है बहुत ज़्यादा लकी हो। तो मनीष एकदम से बोलता है क्यों दीदी, ऐसा क्यों? तो बोलती कि तुम्हारे घर पे इतना पूजा पाठ करने वाले लोग हैं, तुम खुद इतना पूजा पाठ करते हो, तुम्हें प्रोटेक्ट करने वाले काफ़ी लोग हैं, मतलब नेगेटिव चीज़ों से। तो बोलता है हाँ दीदी, हमारे पूर्वज जो है ना, हमारे कुल देवता, वो भी मेरे पापा के अंदर आते हैं और वो हमें ऐसे ऐसे बताते हैं। तो वो फीमेल बोलती कि चलो ठीक है, वैसे मैंने काफ़ी बार तुम्हें देखा है। तो मनीष थोड़ा शॉक हो जाते हैं कि मुझे देखा है? तो बताती जब तुम अपनी बिल्डिंग से छत पर सिगरेट पी रहे होते हो और कभी बालकनी में सिगरेट पी रहे होते हो, तो मैं यहाँ पे जब होती हूँ तो मैं तुम्हें देखती हूँ वहाँ पे खड़ा हुआ। और एक चीज़ और बताती हो जो सुन के आप बहुत ज़्यादा शॉक हो जाओगे कि मनीष पता है जिस बिल्डिंग में तुम रहते हो उसमें एक बहुत ही ज़्यादा ईवल स्पिरिट रहती है जो लोगों को काफ़ी हार्म कर सकती है, लेकिन तुम अभी तक इसलिए बचे हुए हो क्योंकि तुम्हारे जो पूर्वज वगैरह है वो तुम्हें काफ़ी प्रोटेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर मनीष काफ़ी ड्रंक होता है और वो चीज़ों को समझ नहीं पाता, बोलता है हाँ दीदी मुझे पता है। तो जो दीदी होती है वो खड़ी होती है और बोलती है कि चलो अब मेरा जाने का टाइम आ गया, मैं जाती हूँ। उनके जाने के 5 से 10 मिनट बाद उनका दोस्त आ जाता है और वो इस चीज़ को डिस्कस करना भूल जाते हैं। वो बोलता है कि अभी कोई आया था, तेरी जगह बैठा था, ऐसे ऐसे मुझसे बात कर रही थी। तो उसका दोस्त भी बोलता है अरे चलना भाई, जल्दी से ख़त्म करते और चलते, कल फिर दोबारा सोने के बाद शिफ्ट पे जाना है। अगले दिन मनीष बार में पहुँचता है और इसी चीज़ के बारे में कंटिन्यू सोच रहा होता है कि यार ऐसे ऐसे एक फ़ीमेल आई थी, ऐसे ऐसे उन्होंने मुझसे बात की थी और वो मुझे बता रही थी हमारे फ्लैट में ऐसे ऐसे सब कुछ है। तो इवनिंग में जब उनकी शिफ्ट ख़त्म होती है तो वो अपने दोस्त को बोलते हैं यार कल ना
ऐसे ऐसे एक फीमेल आ रही थी और वो मुझे बोल रही थी हमारे फ्लैट में कुछ है। तो उसका जो दोस्त होता है उनकी बात काट देता है, बोलता है सुन भाई मेरे को ये सब कुछ नहीं सुनना। बोले कि सुनना, आज एक काम करते हैं, ग्रेवयार्ड में चलते हैं और वहाँ पे ना मेरी कुछ फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कर दी और मुझे ना इंस्टाग्राम के लिए एक रील बनानी है। तो बोलता है कि भाई इससे मैं बाद में ही बात करूँगा, अभी ये सुनने के मूड में है नहीं। तो मनीष जो है ग्रेवयार्ड में जाता है और अपने दोस्त के साथ वहाँ पे होता है। तो काफ़ी लाइटनिंग होती है ग्रेवयार्ड में। होता तो वहाँ पे सिर्फ एक ही गार्ड है और वो भी उन्हें जानता है क्योंकि डेली खाना पीना आसपास हो रहा होता है। तो वो बोलता है हाँ चले जाओ देख लो। तो मनीष अंदर जाता है, वो अपने दोस्त की रील्स बना रहा होता है। तो ऑब्वियसली उसका दोस्त इतना प्रोफेशनल नहीं होता, तो उनके काफ़ी रीटेक चल रहे होते हैं। तो मनीष की नज़र एकदम से एक ग्रेव पे पड़ती है जहाँ पर एक फीमेल का नाम लिखा था आनंदिता, और वो जो फीमेल आई थी उन्होंने भी अपना नाम आनंदिता बताया था। तो एकदम से जब वो ध्यान से देखते ना तो वहाँ पे एक ग्रेव पे फोटो लगी हुई थी, और वो जब उस पर हाथ मारते तो देखते कि वही फीमेल जो कल आई थी आनंदिता नाम की, उनकी फ़ोटो लगी हुई है। और ये देख के उनके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। वो क्या करते हैं, वो आनंदिता जो फीमेल थी उनके आगे हाथ जोड़ते हैं कि दीदी मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैं आज के बाद वहाँ पर पीने खाने नहीं आऊँगा, और अगर मेरे से कोई ऐसी चीज़ हुई हो जिससे मैंने आपको हर्ट कर दिया हो तो मुझे माफ़ कर देना। और ये बोल के वो वहाँ से चले जाते हैं। जो मनीष थे उन्होंने रिकॉर्डिंग में मुझे बताया कि अक्षय भाई उसके बाद मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहने लगी। मतलब उन्होंने उसके कुछ 15-20 दिन बाद जॉब छोड़ दी। अभी उन्हें जॉब छोड़े कम से कम 7 महीने हो चुके हैं। उन्होंने बताया उसके बाद मेरी ऐसी तबीयत ख़राब रही कि मेरे बैग में जितने भी आप दवाइयों का नाम सुनते हो ना, डोलो, डिस्प्रिन, ये सब पूरे बैग भरे रहते थे। इतनी ज़्यादा उनकी तबीयत ख़राब रहने लग गई। अभी जब मेरी बात हो रही थी तो बोले मैं इतना ज़्यादा वीक हो चुका हूँ, मेरी उम्र सिर्फ 21 साल है और मैं इतना ज़्यादा वीक हो गया हूँ कि मैं 2-3 पुशअप मारता हूँ ना, मेरे को सांस फूल जाती है। उन्होंने बताया कि जिस लोकेशन में मैं काम करने गया था उस लोकेशन ने मेरे को इतना तोड़ दिया कि अब मैं बिल्कुल वीक हो चुका हूँ। और मेरे दिमाग में हमेशा यही चीज़ें चलती रहती है कि मैं कहाँ गया, मजबूरियों में फंस के मैंने क्या क्या किया, मैंने ड्रिंक कर ली, मैंने मटन चिकन खा लिया, मैंने अपने पूर्वजों को बहुत ज़्यादा नाराज़ कर दिया खुद से। कैसे ना कैसे वो इन चीज़ों से उभर रहे हैं। लेकिन उन्होंने अपनी स्टोरी रखी, काफ़ी लंबी स्टोरी थी, मैंने फिर भी काफ़ी कम में बताई है क्योंकि इंसिडेंट उनके साथ बहुत सारे हुए थे। उन्होंने एक ही मैसेज दिया है कि अक्षय भाई मैं आपकी सारी स्टोरीज़ देखता हूँ, मैंने बैक टू बैक आपकी स्टोरी देखी, और मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपकी फैमिली बहुत ज़्यादा पूर्वजों और भगवान की तरफ है, आप ऐसी कोई भी चीज़ मत कीजिए जिससे आपकी फैमिली की भक्ति पर असर पड़े। मेरे तो पूर्वजों ने मुझे बचा लिया, लेकिन शायद आप उस जगह होते तो शायद आपको कोई भुगतान करना पड़ सकता था। दोस्तों इस चीज़ से मैं भी बहुत एग्री करता हूँ कि अगर आपकी फैमिली में पूजा पाठ बहुत ज़्यादा होता है और अकेले आप ही हो जो ड्रिंक वगैरह बहुत ज़्यादा करते हो, मटन चिकन ये सब मछली वो बहुत ज़्यादा खाते हो, तो बहुत इम्पैक्ट आपको पड़ सकते हैं और आपकी फैमिली को भी पड़ सकते हैं। तो मैं यही कहूँगा कि थोड़ा सा बच के रहें, जो प्यार आप दे रहे हैं हमारी वीडियोस को वो देते रहें, कमेंट्स जितने ज़्यादा हो सके करें, क्योंकि लोग जो हैं आते हैं कमेंट्स भी देखते हैं वीडियोस पे और तभी कमेंट डालते हैं, थोड़ी उन्हें प्रेरणा तभी मिलती है। और अगर मैं ये कहूँगा आपके साथ कभी कुछ ऐसा हुआ हो और रिलेटिव के साथ कभी कुछ ऐसा हो तो मुझे आप वीडियो भेज सकते हैं, गिवन नंबर आपको दिख जाएगा। यूट्यूब इंस्टाग्राम पर सपोर्ट करते रहिए, वो भी आपके सामने रिफ्लेक्ट हो जाएगी। मैं अक्षय आपका तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ और तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड विद द चैनल।